अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं अपने यूट्यूब चैनल पे आपको खुशामदीद कहता हूँ। आज हम अलबेक की फ़्राइड चिकन बनाएंगे। अलबेक जो सऊदी अरब का एक बहुत ही मशहूर रेस्टोरेंट है जहाँ पर बहुत अच्छी फ़्राइड चिकन मिलती है। उसके लिए जो इंग्रेडिएंट्स चाहिए, जो मसाले चाहिए, मैं भी आपको बताता हूँ। जो चीज़ें इसमें इस्तेमाल हो जाएंगी, जो मसाले होंगे। तो सबसे पहले हम एक बोल लेंगे, इसके अंदर हम अलबेक का मसाला तैयार करेंगे। चलिए शुरू करते हैं। ये चिली सॉस हम लेंगे, ये हमारा सॉल्ट है, ये कुकिंग ऑयल है, ये क्रश चिली है, ये वाइट पेपर और ये ब्लैक पेपर है, ये सोया सॉस, ये लहसुन का पेस्ट और ये लाल मिर्च पाउडर है। सबसे पहले हम डालेंगे लाल मिर्च पाउडर। लाल मिर्च पाउडर हमने इसमें शामिल कर दिया। उसके बाद हम वाइट पेपर और ब्लैक पेपर दोनों डालेंगे। वाइट पेपर आपने ज़्यादा रखना है, ब्लैक पेपर को आपने कम रखना है, क्योंकि ब्लैक पेपर आपके मैरिनेशन को काला कर देगा, इसलिए इसको आपने कम आधे क्वांटिटी में रखना है। जितना ब्लैक पेपर उसका आधा। यह दोनों हमने ऐड कर दिया। उसके बाद हमने कुटी हुई मिर्च ऐड करेंगे। कुटी हुई मिर्च हमने इसके अंदर डाल दिया और अभी हम नमक डालेंगे। नमक हमने डाल दिया। अगर आप ज़्यादा स्पाइसी चाहते हैं तो आप और भी मसाले लाल मिर्च और कुटी मिर्च को बढ़ा सकते हैं। ये हमारा लहसुन का पेस्ट है, लहसुन को हमने से पेस्ट किया था। इसमें अदरक नहीं, सिर्फ लहसुन का पेस्ट है। और ये चिली सॉस है, कोई भी अच्छी कंपनी का आप चिली सॉस इसमें इस्तेमाल कर सकते हैं। और ये हम इसमें सोया सॉस डालेंगे। सोया सॉस की भी आपने कम मकदार में डालना, ताकि आपका जो मसाला तैयार हो रहा है, जो मैरिनेशन आप बनाएंगे, वो काला नहीं हो जाए। अब हम इसको करेंगे मिक्स मसालों को। एक चीज़ हम ऐड करेंगे, वो इनको ज़रा मिक्स करेंगे। उसके बाद इसके अंदर ऐड करेंगे, इनको अपने सही से आपस में मिलाना मसालों को। ये मसाले आपस में सही से मिल गए, मिक्स हो जाएंगे। इसके बाद हम इसके अंदर जो तेल होता है, तेल हम इसके अंदर शामिल करेंगे। ये एक बाउल हमारे पास तेल है, हम इस कप वाला तेल हम इसके अंदर डालेंगे। हमने इसमें तेल शामिल कर दिया। तेल शामिल करने के बाद आप सही से तेल और मसालों को आपस में मिलाना है। आप सही से मिक्स करें ताकि तेल और मसाले आपके जो है मिक्स हो जाए। ये एक दफ़ा मसाला तैयार होता है तो ये 1 महीने तक भी ख़राब नहीं होगा, क्योंकि इसके अंदर कोई ऐसी चीज़ ही नहीं है जो आपका मसाले को ख़राब कर दे। आप इसको फ्रिज में नहीं, आप बाहर भी रख सकते हैं, ये कहीं नहीं जाएगा। आप जितने चिकन बना सकते हैं उसको मसाला ला कर बाकी बचा हुआ अपने पास रख सकते हैं, बिल्कुल ये ख़राब नहीं होगा। ये मसाला, ये ऐसा मसाला है। ये हमारे पास चिकन तैयार है। आपने चिकन लेनी है स्किन वाली, आप उनको बोलते हैं ब्रोस्ट कटिंग। तो जो चिकन वाला होगा वो आपको ब्रोस्ट के 8 पीस काट के दे देगा। 8 या 10 आपके ऊपर डिपेंड। 10 कराएंगे तो पीस छोटेंगे, 8 करेंगे तो पीस आपके थोड़े से बढ़ेंगे। इनके अंदर आपने भी लगाने कट्स। हम इसको कट्स लगाएंगे, कट्स लगा रहे हैं, देख सकते हैं आप इस तरह, ताकि चिकन के अंदर इसका जो है मसाला इसके अंदर चले। जब आपने कट्स ऐसे लगाने कि इसके ऊपर की जो स्किन है, जो इसका जिल्द है, छिलका, ये चमड़ी इसकी ख़राब नहीं हो जाए, क्योंकि आप गलत कट लगाएंगे चमड़ी सारी इसकी उतर जाएगी। कोशिश करेगा आपने कट्स को बहुत एहतियात और प्यार से लगाना है। आपने हमेशा फ्राइड चिकन, अलबेक फ्राइड चिकन, जो उसकी बेसिक यही है कि आप इसको जिल्द वाली स्किन वाली जो होती है, चमड़े वाली चिकन, वो आप लें, बग़ैर चमड़े वाली चिकन के, क्योंकि वो अलबेक चिकन आपकी रेडी ही नहीं होगी। क्योंकि जो आपका इसके जो जिल्द होता है, इसके अंदर कुदरती जो ना वो एक चीज़ होती है जिसकी वजह से जूसी हो जाता है। अब हमने सब में चिकन को कट्स लगा दिया। अब हम इसके अंदर जो मसाला हमने तैयार किया था, मैरिनेशन, हम ये ऐड कर लेंगे। आप देख सकते हैं मैं जितना मुझे चाहिए मैं वो मैरिनेशन ऐड करूँगा। उसके बाद जो बच गया मैं उठा के उसको रख दूँगा। मैं अगली मरतबा इसको आराम से इस्तेमाल कर सकता हूँ। इसमें कोई भी ऐसी चीज़ नहीं जो ख़राब हो जाए। इसकी जो मैरिनेशन थी वो मैंने उसमें अंदर डाल दी। अब इसको मैं सही से मिक्स कर लूँगा। सारे जो मसाले, इसको सही से मैं मिला दूँगा मसाले को इसमें। अब देख सकते हैं यूँ इसको अपने मसाले को मिला दें ताकि मसाला इसके अंदर सही से जज़ब हो जाए। मसाला इसमें सही से जज़ब हो जाएगा। इसके अंदर आप अलबेक वाले जो करते हैं, अलबेक चिकन जो होता है, इनका ये होता है कि जब आप चिकन को एक खाएंगे, बाइट मारेंगे, अंदर से इनका एक मसाला निकल जाता है। वो मैं आपको अगली मरतबा बता दूंगा। इस मरतबा मैं सिर्फ आपको मसाला के पकाना बता रहा हूँ। मैं वो वाला जो इंजेक्ट करते हैं
एक इंजेक्टर होता है फूड इंजेक्टर, उसके अंदर मसाला भर के जो इसके अंदर लगा के इंजेक्ट करके रख देते हैं, तो अंदर से वो मसाला आ जाता है। आपका जब बाइट लेते हैं चिकन को खाते हैं तो अंदर उसका मसाला जो है आपको दिखता है, ऐसा लगता है जैसे अंदर स्टफ़ किया हुआ मसाला। एक तरह से आप ये समझते हैं कि इसके अंदर मसाला स्टफ़ करते हैं। वो फूड इंजेक्टर जो इंजेक्शन होते हैं, बड़ा वाला एक चेंज का इंजेक्टर आता है, उससे कर लेते हैं। मैं आपको नेक्स्ट में ज़रूर आपको बता दूंगा कि वो इंजेक्ट कैसे करते हैं और उसका मसाला कैसे बनता है। अभी मैंने इसको इंजेक्ट नहीं किया। आप देखें ये मेरा चिकन जो था मैरिनेशन, मैंने इसको सही सा मसाला इसको लगा दिया। अब मैं इसको एक डब्बे में डाल दूँगा। डब्बे में डाल के इसको मैं उठा लूँगा एक फ्रिज में इसको रख दूँगा। आपने तकरीबन 2-3 घंटे रखना, 2-3 घंटे, ताकि इसका मसाला जज़्ब हो जाए। भले आप 1 दिन रखें, 2 दिन रख दें और अच्छी बात है, ताकि आपका मसाला जो है सही से जज़्ब हो जाए। अब बना के इसको मसाला लगा के रख सकते हैं। जो ही आपके मेहमान आ जाए आप निकालो उसमें से 4 पीस, 2 पीस, जितने आपके मेहमान आए उस हिसाब से आप इसको फ्राई करते जा सकते हैं। देखिए जो मेरा उसमें बॉल के अंदर मसाला बच गया था, मैंने वो मसाला सारा इस पर डाल दिया ताकि ये ज़्यादा मसालेदार हो जाए और इसके अंदर जायका चला जाए चिकन के अंदर। इसको मैं ढक्कन लगा कर भी इसको फ्रिज में रख दूँगा। 2 से 3 घंटे में इसको निकाल के वापस से फ्राई कर दूँगा। इसको मैंने फ्रिज में रख दिया। मैं तकरीबन 2.5 घंटे 3 घंटे मैंने इसको वापस निकाल दिया। 2.5-3 घंटे हो गए, आप देख सकते हैं चिकन का। तो अब इसको मैंने मैदे के अंदर डाला। मैदे में मैंने पहले से ही नमक और वाइट पेपर दोनों शामिल किया हुआ मैदे में। आप नमक और वाइट पेपर शामिल करके रख दें मैदे में। मैंने इसको मैदा लगा दिया। मैदा लगाने के बाद इसको फिर पानी में डिप कर दिया। इसको मैं पानी में डिप कर रहा हूँ, देख सकते हैं। ये मैंने इसको पानी में डिप कर दिया ताकि इसको डबल कोट करेंगे तो सही से कोटिंग आ जाएगी। फिर इसको ऊपर से फिर पानी से निकाल के वापस से मैं इसको मैदे में सही से करूँगा। आप ऊपर से हाथ से ज़ोर नहीं देना चिकन में। अगर जितना ज़ोर देंगे इसकी कोटिंग उतनी हार्ड होगी, वो मज़ा बिल्कुल नहीं आएगा। जो आप अलबेक चिकन की जो मज़ा होता है वो चाहते हैं, वो कभी नहीं आएगा। आपने हाथ से ज़ोर नहीं देना, आपने बीच में हाथ खाली रखना और बाहर से इसको घुमाना ही हो। आप देख सकते जैसे मैं घुमा रहा हूँ इसको, मेरा बिल्कुल बीच में मैं वज़न नहीं दे रहा हूँ। मैं मेरा उंगलियों की उसमें ताकत से इसको चला के जो है ना इसके ऊपर से सही से कोटिंग लगवा रहा हूँ। ये भी एक बहुत एक आपको फ़न होना चाहिए कि आपको वो कैसे करते हैं ब्रेडिंग। इसकी कोटिंग अगर आप सही नहीं करेंगे, कोटिंग साफ़ करेंगे, अगर आप चिकन को दबाएंगे तो आपका कभी भी ब्रोस्ट जो है ना सही नहीं बनेगा। देख सकते हैं मेरा तेल का टेम्परेचर इस वक्त 150 से 170 है। मेरा एक पीस चिकन को मैं इसके अंदर तेल में डाल रहा हूँ। चिकन इसमें मैंने डाला 150-170 टेम्परेचर पे। अगर इससे ज़्यादा अगर आप इसका टेम्परेचर रखेंगे तो आपका चिकन कच्चा रह जाएगा अंदर से। भले गोश्त भी अगर पक जाएगा तो अंदर हड्डी पे खून रहेगा। आपने चिकन को कितना पकाना है, ऐसा पकाना है कि उसके ब्रेडिंग भी काली नहीं हो और इसका चिकन भी पक जाए और इसमें जो अंदर हड्डी तक भी पक जाए, ताकि हड्डी पे भी कोई खून नहीं आए। अगर आपको ब्रेडिंग के बारे में मालूमात चाहिए या आपने कुक कैसे करते हैं, इसको फ्राइड कैसे वो मालूमात चाहिए, मैं आपको सबकी अलग अलग वीडियो बना के डिटेल से मैं आपको बता दूँगा। आप सिर्फ कमेंट करके बता दें। थोड़ी सी यहाँ पर आपने कोई नाइफ़ मारना है या आपको कोई सीख कोई भी चीज़ के अंदर थोड़ा सा हल्का सा टच करें ताकि आपका चिकन भी डैमेज नहीं हो, आप ब्रेडिंग भी डैमेज नहीं हो। तो ये क्या होगा, इससे आपके अंदर उसके तक कुक हो जाएगी, अंदर तक हड्डी तक ये सारी कुक हो जाएगी। आप बता दें आपको किस टाइप का चिकन चाहिए, आपको किसके बारे में मालूम करना है, ब्रीडिंग के बारे में मालूमात चाहिए या आपको इसका कुक के बारे में कैसे फ्राइड करते हैं, तो मालूमात आपको सब में बता दूंगा। आपको अलग अलग वीडियो बना के बता दूंगा सबका। आप कमेंट करके ज़रूर बता दीजिए। ये हमारा चिकन फ्राइड तैयार है। आप देख सकते हैं कलर इसका बिल्कुल गोल्डन ब्राउन कलर आ गया। आप घर पे ज़रूर ट्राई कर दें, ट्राई करके हमें ज़रूर बताइएगा कि आपका चिकन कैसा बन गया। बिल्कुल गोल्डन ब्राउन, ना इसके ऊपर ऑयल है ना कुछ। आप देख सकते हैं बिल्कुल मैं निकाल के सीधे यहाँ पर लाइन है, मैंने इसके ऊपर कोई टिश्यू मारा, कुछ भी अभी तक नहीं मारा। आप देख सकते हैं चिकन ये गरम गरम है। मेरा हाथ अभी थोड़ा सा वो चल रहा है इसको करते वक्त, बिल्कुल गरम है। देखिए चिकन तैयार है। तो
आपको ज़रूर पसंद आएगी, इंशाल्लाह आप ज़रूर ट्राई कर दें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।